100% लाइव प्रैक्टिकल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट एके इन्फो एकमात्र संस्थान है जो एडवांस लेवल का चिप लेवल ट्रेनिंग, प्रोग्रामिंग, डेटा रिकवर यानी कि मोबाइल की संपूर्ण ट्रेनिंग आपको दी जाती है। दोस्तों, इस फील्ड में कोई बेरोजगारी नहीं है और सबसे अच्छी बात, आप इसको बहुत कम लागत में अपनी रोजगार स्टार्ट कर सकते हैं और इंडिया का बेस्ट इंस्टीट्यूट होने की वजह से आपकी रोजगार अच्छी नहीं ज़्यादा चलेगी और आप ज़्यादा से ज़्यादा इनकम कर सकेंगे।